एक रंग बिरंगी जादुई पक्षी पहाड़ों के ऊपर उड़ रहा था। जादुई पक्षी ने एक प्राचीन जंगल देखा जहां रहस्यमय रोशनी चमक रही थी। पक्षी जंगल के अंदर उड़ते उड़ते एक छोटा झरना देखा। पक्षी झरने के पास बैठा और उसके रंग बिरंगे पंखों से प्रकाश छिटक रहा था। अचानक पक्षी ने झरने के पीछे छिपा खजाना देखा। पक्षी ने खजाना निकालने के लिए अपनी जादुई शक्तियों का इस्तेमाल किया। पक्षी खजाना लेकर उड़ गया और पहाड़ की चोटी पर नई यात्रा शुरू की। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।